सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को नए नए टाइप के नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए। तो दोस्तों ये है मेरे पास हिमालय की सेप्टेलिन। तो आज के इस वीडियो में जो है मैं इसके फ़ायदे बताऊंगा, क्या फ़ायदे हैं, कैसे लेना है और क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और ये देखिए हिमालय की सेप्टेलिन लिखा है और ये दोस्तों एक सायरा फॉर्म में भी आती है, लेकिन मेरे पास जो है टैबलेट फॉर्म में है। और ये आप देख सकते हैं 60 टैबलेट है। और अब रेट की बात करें तो रेट जो है 130 रुपये, मतलब 130 रुपये की 60 टैबलेट है। और ये 1 महीने का डोज है, क्योंकि दोस्तों ये दो जो है हमको एक दिन में लेना होती है। तो 60 टैबलेट जो है 1 महीने में जो है हो जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले तो इसके फ़ायदे के बारे में बात कर लेते हैं, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं। तो सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है दोस्तों, ये इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ाती है। और जिनको बार बार एलर्जी हो जाती है और जिनको बार बार कफ एंड कोल्ड हो जाता है, उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है ये दोस्तों। ये इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ है, एंटीवायरल है, एंटी माइक्रोबियल है। जिनको बार बार वायरल फीवर होता रहता है, जैसे मौसम बदलता है तो वायरल फीवर हो जाता है, या तो बोल दूँ कि सर्दी जुकाम हो जाता है, तो उनके लिए काफ़ी अच्छी है। और यूटीआई में भी कुछ हद तक जो है कारगर है, जैसे कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन जिसको हम बोलते हैं यूटीआई को। और स्किन इन्फेक्शन में भी काफ़ी अच्छा है। ये इतना इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ा देती है कि आपको छोटे मोटे जो स्किन के इन्फेक्शन होते हैं ना, जैसे कि आप बोलते हैं बाल तोड़, जिनको बार बार बाल तोड़ हो जाता है, तो उनके लिए बहुत अच्छी है। और इसके दोस्तों ऐसे अनेकों फ़ायदे हैं, लेकिन जो मेन फ़ायदे मैंने बता दिया है, मेन तो ये है दोस्तों, ये आपका इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ाती है। तो अगर आपको बार बार जो है सर्दी जुकाम होती है, जैसे कभी ठंड आ गई है, तो जैसे मौसम चेंज होता है तो आपने देखा होगा सर्दी जुकाम हो जाता है कई बार, जो है हमको वायरल भी हल्का फुल्का जो वायरल है वो भी हो जाता है, तो उनसे काफ़ी अच्छी, उनसे बचाएगी आपको ये। अब दोस्तों इसमें पीछे देखिए क्या लिखा हुआ, थोड़ा सा हम इसको पढ़ के देख लेते हैं। देखिए हेल्प्स इम्प्रूव द बॉडी डिफेंस मैकेनिज्म, और जो है फाइट्स अगेन साइनस लिखा है, टॉन्सिलाइटिस लिखा है, ओटोरिया लिखा है, फ्रिंक्रोसिस लिखा हुआ है, और अदर सेप्टिक कंडीशन लिखा हुआ है। तो इस प्रकार से इसके फायदे हैं। तो दोस्तों जैसे कि पहले साइनस के बारे में लिखा हुआ है, तो साइनस जैसे कि आपको पता है, जो हमारे साइनस ब्लॉक हो जाते हैं और साइनस के कारण आपने देखा होगा हेडेक भी होता है। और तो उसमें बहुत फ़ायदेमंद है ये। और जैसे टॉन्सिलाइटिस लिखा हुआ है, तो उसमें होता क्या है दोस्तों, आप कुछ भी चीज़ जो है आप स्वॉलो करते हो, निकलते हो, तो उसमें देखना आपके गले में काफ़ी दर्द होता है और अजीब सा लगता है, तो वो टॉन्सिलाइटिस में भी ये फ़ायदेमंद है। और ओडोरिया जैसे लिखा हुआ है, जैसे कि ईयर, मतलब जो कान में आपके इन्फेक्शन हो जाता है, ये कभी कभी ईयर से डिस्चार्ज भी होने लगता है कुछ कुछ, तो उसमें भी फ़ायदेमंद है ये। और फिरंकुलोसिस जो दोस्तों लिखा हुआ है, उसका मतलब वही होता है जो स्किन इन्फेक्शन हो गया, जैसे बाल तोड़, फुंसी वगैरह हो जाती है, उसमें काम का है। सेप्टिक मतलब दोस्तों इन्फेक्शन, कोई भी इन्फेक्शन वगैरह होता है उनसे ही बचाती है। तो इस प्रकार से दोस्तों काफ़ी फ़ायदे हैं। और इसमें देखिए लिखा भी हुआ है, तो 2 टैबलेट लेनी है ये डेली। तो दोस्तों अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है ना, तो 1 टैबलेट भी आप एक दिन में ले सकते हो। अगर बहुत ही ज़्यादा परेशानी होती है, आपको कोई भी एलर्जी है, या जो है बार बार आपको कोई बाल तोड़ वगैरह भी हो जाता है, तो उसमें आप 2 ले सकते हैं। अदरवाइज तो बहुत हल्का फुल्का है होता है, तो 1 भी अगर लोगे ना तो चल जाएगा। मैं इसको दोस्तों 2 की जगह 1 लेता हूँ, तो जो है मैं काफ़ी जो है एलर्जी से बचा रहता हूँ, क्योंकि बार बार जो एलर्जी हो जाती है, सर्दी जुकाम मुझे बहुत हो जाती थी। तो लेकिन इसको मैं लेता हूँ, जैसे ही मौसम चेंज होता है तो इसको लेना चालू कर देता हूँ। और दोस्तों ये नेचुरल प्रोडक्ट है, आप ये देख सकते हैं, जो भी है इसमें आयुर्वेदिक जो है चीज़ें मिली हुई हैं, आप देख सकते हैं इधर पर। तो ये नेचुरल प्रोडक्ट है, तो मतलब इसका ये है कि कोई ऐसा साइड इफेक्ट आपको इसका बिल्कुल देखने को जो है नहीं मिलेगा। अभी कब तक लेनी आप सोच रहे होंगे, तो दोस्तों ये ऐसा नहीं कि रेगुलर आपको 3 4 5 6 महीने लेना होता है। आप देख लीजिए, जैसे ही मौसम चेंज होता है आप खुद जो है अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कब मुझे प्रॉब्लम होती है। जैसे ही आपने देखा कि सर्दी आ गई और मुझे ऐसी प्रॉब्लम होती है, तो इसको लेना चालू कर दो, और करीब 1 2 महीने लो, सफिशिएंट है। उसके बाद कोई ज़रूरत नहीं। और जैसे कि आपको बार बार कोई भी स्किन इन्फेक्शन हो रहा है, जैसे कि, तो आपने देखा कि यार बार बार स्किन जो इन्फेक्शन हो रहा है, तो इसको करीब 2 महीने ले लीजिए। उसके बाद जो है देखिए आपका स्किन इन्फेक्शन जो है ठीक हो जाएगा। और बाद में अगर फिर आपको ऐसा कभी लगता है, तो थोड़ा सा और रेगुलर आपको 3 4 महीने लेना पड़ेगा, अगर बार बार आपको हो जाता है तो। बाकी ऐसा है नहीं कि कोई इसको साल भर ही लेना है। जब जब हमें प्रॉब्लम जैसे लगता है होने वाली है, तो इसको लेना चालू कर दो, तो आपकी जो है प्रॉब्लम वो होगी नहीं, या तो बोल दो आगे बढ़ेगी नहीं। तो दोस्तों इसको जो है बच्चों के लिए जो है ये नहीं है। बच्चों के लिए अगर आपको लेना है और कोई प्रेग्नेंट वुमेन है, तो प्लीज़ जो है डॉक्टर से कंसल्ट करें। बाकी जो है बच्चों के लिए दोस्तों सायरा फॉर्म में आता है ये। सायरा फॉर्म में जो है 5 ml लेना होता है बच्चों को, और 2 बार लेना होता है। वहीं जो है 10 ml लेना होता है बड़ों को सायरा फॉर्म में। तो सायरा फॉर्म जो बच्चों के लिए अच्छा रहता है। तो अगर आपके घर में कोई बच्चा 18 साल से कम है, तो वो प्लीज़ लेकिन एक बार डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कर लें। और बहुत छोटा बच्चा है तो उसको ये ना दें। 10 साल से कम का अगर छोटा बच्चा है, तो मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा, एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। तो मैं जो भी बता रहा हूँ दोस्तों 18 साल से ऊपर वालों के लिए बता रहा हूँ, लेकिन फिर भी आपको जो है मैंने आपको कुछ जो है इसके बारे में नॉलेज दे दिया है कि बच्चों को कैसे देना है। बाकी दोस्तों अगर आपको साइड इफ़ेक्ट की बात करूं,
तो साइड इफेक्ट दोस्तों इसका कुछ भी नहीं है, लेकिन इसको खाने से कुछ चेंजेस लगते हैं आपको, कुछ अलग सा लगता है, तो आप बिल्कुल इसको बंद कर सकते हैं। और ये देखिए कुछ इस टाइप से टैबलेट दिखेंगे, ब्लू कलर के हैं, और खाने के बाद कोई दोस्तों ऐसे दिक्कत नहीं है। खाने के बाद आपको ऐसा नहीं कि कोई पेट वगैरह खराब हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। मैंने तो इसको जो है यूज़ कई महीनों से कर रहा हूँ, तो जब भी कोई मौसम चेंज होता है तो मैं इसको लेना चालू कर देता हूँ। और इसके साथ अगर कोई भी आपकी मेडिसिन चल रही है, अगर आप सोच रहे होंगे कि यार हमें जैसे वायरल फीवर हुआ है, सर्दी जुकाम हुआ है, तो हमें डॉक्टर ने कोई मेडिसिन दी है, तो उसके साथ इसको ले सकते हैं कि नहीं, तो दोस्तों बिल्कुल ले सकते हो उसके साथ। इसका कोई भी जो है कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप कोई भी मेडिसिन चल रही हो, आपको एलोपैथी हो, होम्योपैथी हो, इसको भी आप साथ में ले सकते हो, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो इस प्रकार से दोस्तों इसको काफ़ी फ़ायदे हैं। तो आज ही आप एलर्जी हो रही है, अगर आपको कुछ भी हो रहा है, तो आप इसको बिल्कुल आज ही लेके देखिए। अगर आपको सारा फॉर्म में लेना है तो सारा फॉर्म में ले सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा कि आप टैबलेट फॉर्म में ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि कुछ शुगर के पेशेंट होते हैं, तो शुगर के पेशेंटों को मना करते हैं कि सायरप जो है नहीं लिया जा सकता, उनके लिए बेकार होता है, तो उसके लिए डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ेगा। और बच्चों के लिए भी आप डॉक्टर से कंसल्ट करिए, अगर 18 साल से कम उम्र है तो, और खास तौर से 10 साल से कम है तो उनको तो जो है ना दें, तो ये अच्छा है, डॉक्टर के सलाह से दें। तो दोस्तों मेरा वीडियो इधर ही खत्म हो, तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, पसंद भी आया होगा। और अभी भी कोई डाउट है तो बिल्कुल मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं कमेंट द्वारा जो है जवाब दूंगा। और इस टाइप से अगर आपको और भी वीडियो देखने हैं आपकी हेल्थ से रिलेटेड, तो दोस्तों बिल्कुल आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इस टाइप के बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट लेके आता हूँ जो कि आपके हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छे रहते हैं। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में नॉलेज फॉर केयर।